दोस्तों पाकिस्तान में तो मोटरसाइकिल बहुत ज्यादा चलाते हैं इंडिया है बांग्लादेश है श्रीलंका है और खासकर जो तो पाकिस्तान है जानवर को आप जितना प्यार करेंगे वो भी आपसे उतना ही प्यार करेंगे चलो जी चाय हो गई है रास्ते तो में एक पाकिस्तानी होटल है। तो आपको पता है ये लाइन किस चीज की लगी हुई है इसमें जो बड़ी गाड़ियाँ हैं ट्रक्स हैं वो नॉट एल आउट है हम सुरंग के बिल्कुल पास पहुँच गए हैं दोस्तों मैं यहाँ पे रुका हूँ इन ऊँखों के बारे में हमारे पाकिस्तान में मशहूर है की सहरा के ये जहाज़ है शर्किया एक्सप्रेस पे चढ़ गए हैं। तो ये सुनाऊ शहर है ये लूडू है पर मार्केट है तो ये हम इंटर हो रहे हैं सुरंग के अंदर हाय गाइस दिस इज चेतन बालाज और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल हमारे इस YouTube चैनल पे आपको मिलेंगी बहुत सी प्यारी-प्यारी वीडियो प्यारे-प्यारे مقامات -प्यारे की दोस्तों आज की हमारी जो वीडियो बनने जा रही है वो एक व्लॉग है जो ओमान के एक शहर से दूसरे शहर के दरम्या जो सफ़र करने का विलोग है वो मैं बनाने जा रहा हूँ उम्मीद है आपको अच्छे अच्छे मनाजर दिखाने की कोशिश करूँगा मेरे साथ मेरे एक दोस्त भी हैं और जहाँ हम जा रहे हैं हमें वहाँ भी कुछ दोस्त हैं उनसे भी मिलेंगे वो भी आपको दिखाएंगे तो कोशिश कीजिएगा वीडियो पूरी देखिएगा हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी करें हमारी वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें आपके कॉमेंट्स मेरी रहनमाई करते हैं तो दोस्तों हम चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ चलो मैं अपने दोस्त को भी बुला लेता हूँ वो भी हमारे साथ चलेंगे आओ मामा चलते हैं ये हमारे दोस्त हैं और ये भी हमारे साथ आज के सफ़र में हमारे साथ हैं तो दोस्तों चलते हैं तो दोस्तों हम अपने सफ़र को शुरू करते हैं गाड़ी पे निकले हैं परमात्मा खैर करेगा हमारा सफ़र अच्छा गुजरेगा आप भी दुआ कीजिएगा और कोशिश करेंगे दोस्तों बहुत ही प्यारी प्यारी जगहें आपको आज दिखाएंगे दोस्तों रास्ते में एक पाकिस्तानी होटल है यहाँ पे रुकते हैं हम और यहाँ की जो चाय है क्या बात है जबरदस्त दूध पत्ती चाय फ्रेश दूध की जो चाय बनाते हैं ये फंजा पे होटल है आप भी जब इस इलाके में आए तो इस पाकिस्तानी होटल की चाय ज़रूर पीजिए तो दोस्तों आ गए हैं हम पाकिस्तानी होटल पे और यहाँ बैठ के हमने चाय पीनी है भाजी यहाँ आए भाजी चाय मिल जाएगी हाँ फ्रेश दूध की दो चाय ना फ्रेश दूध की दो, तो दो चाय। दो दोस्तों मैं आपको होटल के मुख्तफ मनाजर भी दिखाना चाहता हूँ ये भाई हैं ये चिकन पीस तैयार कर रहे हैं पाकिस्तानी स्टाइल में आप देखिए। और जब भी आप इस रोड पे गुज़रें ज़रूर आएँ इस होटल पे और सस्ता भी है और इसका टेस्ट भी बहुत आला है ये देखें दोस्तों इन्होंने कोयले पर रखा है और ये बना रहे हैं तो दोस्तों हम इंतज़ार कर रहे हैं हमारे चाय का मैं आपको होटल का थोड़ा सा व्यू दिखा दूँ आपने पानी पिया ठंडा पानी है और प्यास भी बहुत लगी हुई थी चाय आ जाए तो चाय अच्छा, दे दो सर यार चलो जी मेहरबानी थैंक यू आओ जी मामा जी चाय पियो चलो जी चाय हो गई है अब चलते हैं अपनी गाड़ी में और अपनी अगली मंजिल पे। शर्किया एक्सप्रेस पे चढ़ गए हैं और हम इस एक्सप्रेस के थ्रू जो है हम शर्किया उमान का जो सूबा है शर्किया उसकी तरफ जा रहे हैं और ये जो मेरे राइट तरफ से कट निकल रहा है ये निजवा की तरफ रोड जाता है दोस्तों गाड़ी में पेट्रोल भी डलवा लें आगे ओमायन आयल का पेट्रोल पम्प आने वाला है हम लोग वहाँ से अपनी गाड़ी में पेट्रोल डलवाएंगे दोस्तों आपको पता है ये लाइन किस चीज़ की लगी हुई है ये बैंक मस्कत की एटीएम मशीन है और लोग यहाँ पर आते हैं अपनी गाड़ी रोकते हैं अपनी गाड़ी में बैठे बैठे कैश विड्रॉ कराते हैं इसी तरह डिसप्लिन है और लाइन लगती है एक दूसरे का एहतराम करते हैं और किसी को कोई मुश्किल भी पेश नहीं आती दोस्तों ये कार्ड डालते हैं मैं गाड़ी में बैठा हुआ हूँ चलो मेरे भाई चलो जी पेट्रोल डलवा लिया है अब चलते हैं दोबारा रोड पे हम सर्विस रोड पे जा रहे हैं लो जी जा रहे हैं एक्सप्रेस पे शर्किया एक्सप्रेस है तो ये पहाड़ी सिलसिला है और इसी पहाड़ी सिलसिले की इस एक्सप्रेस पे एक तवील सुरंग बनाई गई है जो कि वादी अक की पहाड़ी सिलसिले में बनाई है और इसी रोड पे आएगी और आप ज़रूर देखेंगे उसको ये सुरंग जो है दो हिस्सों में तकसीम है एक डेढ़ किलोमीटर की है और दूसरी जो है दो किलोमीटर और तकरीबन सौ मीटर की है और इसी पहाड़ी सिलसिलों में वो सुरंग आएगी यहाँ पे रुका हूँ जो मेरे इस तरफ ये रास्ता जा रहा है ये वादी अक के पहाड़ों में जा रहा है और जो सुरंग बनाई गई है वो इस रोड पे बनाई गई है इस दो किलोमीटर आगे है वो सुरंग वहाँ पर भी चलते हैं इसमें जो बड़ी गाड़ियाँ हैं ट्रक्स हैं वो नॉट अलाउड हैं ये वादी अक का जो पुराना रास्ता है तमाम जो बड़े बड़े ट्रक्स हैं ट्रॉलर हैं या बसेज हैं वो इस रोड से जाती हैं छोटी गाड़ियाँ जो इस वादी अक की सुरंग से गुजरती हैं तो दोस्तों चलते हैं में रुके हैं और ये देखें पहाड़ी बकरे हैं और यहाँ पर इनको उमानी बकरे कहा जाता है आप तो देख रहे हैं आजाद घूम रहे हैं दोस्तों हम सुरंग के बिल्कुल पास पहुंच गए हैं और ये रोड जो है 120 की स्पीड में है अब इन्होंने अलर्ट हमें दे दिया है नब्बे किलोमीटर पर आवर जो हमारी गाड़ी जा सकती है तो दोस्तों ये हम इंटर हो रहे हैं सुरंग के अंदर और देखिए हम आ गए हैं अंदर इस सुरंग के अंदर लाइटिंग बड़ी खूबसूरत की हुई है और इसमें टेलीफोन बूथ भी हैं और फायर ब्रिगेड का जो निज़ाम है वो भी यहाँ इसमें फिक्स किया हुआ है दोस्तों मेरे पीछे ये आप देख रहे हैं ये सुरंग है ये दो इशारिया एक किलोमीटर सुरंग तवील सुरंग है और इसके अंदर से हम गुज़र कर जो है ना शर्किया सूबे में दाखिल होंगे ठंडी हवा है और पहाड़ों के बीच में खड़े हैं मेरे इस तरफ भी पहाड़ हैं इस तरफ भी पहाड़ हैं और बहुत ऊंचे-ऊंचे पहाड़ हैं पीछे आप देख रहे हैं बहुत ऊंचाई पे खड़ा है ये पहाड़ी सिलसिला बहुत मज़ा आ रहा है बहुत ठंडी हवा है और दिल करता है यहीं बैठ जाएं और इन्जॉय करें दोस्तों आप में से जो भी दोस्त उमान का विजिट करे तो इस जगह पे जो आप ज़रूर आएँ बहुत अमेजिंग प्लेस है और देखने लायक है ठंडी हवा है हम जो है इस रोड से नीचे वादी में नहीं जा सकते क्योंकि यहाँ पे जो स्पोर्ट लगी हुई है और अंदर जो वादियाँ हैं इतनी खूबसूरत हैं चश्मे हैं ठंडा पानी जो है हर वक्त बेहता रहता है और हम जब ऑफ रोड जाएंगे तो ये चश्मे वादियाँ ये आपको हम दिखाएंगे तो चलते हैं अगले स्टॉप पर किलोमीटर और 100 मीटर ये सुरंग है इसके अंदर से भी हम गुजरेंगे तो हम आए हैं स्नाउ में और ये हैपर मार्केट है तो दोस्तों हम पहुंच गए हैं लुलु और लुलु में कुछ खाने पीने के लिए कुछ चीज़ें लेते हैं तो चलते हैं ये लुलु है स्नाउ का कम ऑन दोस्तों अभी हम यहाँ लुलू से निकल रहे हैं दोस्तों ये सनाऊ शहर है और हम शहर सनाऊ के अंदर घूम रहे हैं और मार्केट का अभी चार बज रहे हैं तो मार्केट अभी तक ओपन नहीं हुई दोस्तों मैं यहाँ एक जगह पे रुका हूँ जो एक जंगल में है और हर तरफ बयाबान है और ये जो है ऊँटों की चरागाह है यहाँ अभी शाम होने वाली है जितने भी ऊँट हैं या जो यहाँ पर जानवर जो यहाँ चराए जाते हैं वो अपने अपने घरों की तरफ निकल गए हैं फॉर्म बनाए हुए हैं उस पर भी हम लेके चलेंगे दोस्तों यहाँ के जो उमानी हैं ऊँटों को बड़े शौक़ से पालते हैं और उनका आमदन का भी एक बहुत अच्छा जरिया है और यहाँ पर जो ऊँट है उसका गोश्त भी लोग जो है बड़े शौक़ से खाते हैं और इसका जो दूध है वो भी जो उमानी लोग हैं बड़ा शौक़ से पीते हैं इसीलिए ऊँटों की यहाँ पर एक बहुत बड़ी मार्किट है अरब में जो ऊँट है वो दूध के अलावा और गोश्त के अलावा रेस जो है इनका जो सकाफती एक खेल है ऊँटों की रेस का वो उसके लिए भी ये ऊँट जो है बड़े शौक़ से पालते हैं तो मैं जंगल में रुका हूँ और आज हम इसी जंगल में गुजारेंगे पूरा आसमान साफ़ है शाम को जो है यहाँ पर तारे नज़र आ जाएंगे सूरज भी गरूब होने वाला है दोस्तों अरबों के ऊँटों के शौक से जो हमारे जनूबी एशियाई इंडिया है बांग्लादेश है श्रीलंका है और ख़ासकर जो पाकिस्तान है वहाँ के बहुत से लोग यहाँ आकर कैमल के फार्म में जो है ये काम करते हैं और अपने बाल बच्चों के लिए और वतन अजीज के लिए एक खतीर रकम जो है ज़ेर मबादला की सूरत में अपने मुल्क में बेचते हैं मैं कोशिश करूँगा कि अगर यहाँ कहीं कोई ऊँटों का फार्म है तो मैं आपको उसका जो है ना भी विज़िट कराऊँगा तो दोस्तों चलते हैं कोशिश करते हैं कि अगर हमें ऊँटों का कोई फार्म मिल जाता है तो हम ऊँटों की तरफ चलते हैं दोस्तों मैंने देखा है यहाँ पर एक ऊँटों का फार्म है आप पता नहीं ये दूध वाले ऊँट हैं रेस वाले ऊँट हैं तो हम चलते हैं और आपको जो है ना मैं ऊँटों का थोड़ा सा विजिट करता हूँ ऑन कौन कौन मेरे साथ जाएगा दोस्तों यहाँ फार्म में एक मोटरसाइकिल कहें स्कूटी कहें या दराज़ा कहें यहाँ पर खड़ा है तो मैंने वो जो भाई यहाँ पर काम करते हैं उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि ये मैं बाज़ार से अपने खाने पीने का जो सामान लाने के लिए इसको, इसको इस्तेमाल करता हूँ मैंने भी सोचा कि इसको थोड़ा ड्राइव करूँ तो मैंने उससे जो इसकी चाबी ली है तो मैं भी थोड़ा सा इसका जो है ना विज़िट कर लूँ तो दोस्तों पाकिस्तान में तो मोटरसाइकिल बहुत ज़्यादा चलाते हैं और यहाँ पर ओमान में मैं पहली बार चला रहा हूँ अल्लाह करे चल जाए अल्लाह अल्लाह करके चल जाए और मैंने चला लिया मोटरसाइकिल ये छोटी सी स्कूटी है बड़ी और थोड़ा सा डर भी लग रहा है दोस्तों मैंने बाइक चलाई है कैसी लगी आपको मुझे तो बड़ा मज़ा आया है चलो चलो देखते हैं ऊँटों को भी देखते हैं आ, दोस्तों ये हैं ऊँट ऊँट का फार्म है और मैंने यहाँ पर जो आदमी खड़ा है उससे पूछा है कि ये जो है दूध वाले ऊँट हैं और बच्चे देने वाले ऊँट हैं मेरे पीछे आप देख रहे हैं ऊँट हैं बड़े प्यारे ऊँट हैं खूबसूरत ऊँट हैं इन ऊँटों के बारे में हमारे पाकिस्तान में मशहूर है कि सहरा के ये जहाज़ हैं और हमारी रोही चोलिस्तान में भी बड़े ऊँट जो है शौक़ से पाले जाते हैं यहाँ भी ऊँट जो है ना बड़े शौक़ से पाले जाते हैं मैं आपको ऊँटों के पास लेके चलता हूँ चलो देखते हैं यहाँ पर ऊँटों के नाम भी हैं जैसे हमारे यहाँ इंसानों के नाम हैं इसी तरह ऊँटों के भी जो नाम हैं चलते अंदर चलते हैं इसको बंद कर देते हैं हो सकता है कि ऊँट बाहर ना निकल जाए बंद कर देना चाहिए भाई जानवर को आप जितना प्यार करेंगे वो भी आपसे उतना ही प्यार करेंगे देखें मैं इसके साथ बिल्कुल अपन प्यार कर रहा हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों पहले मैंने आपको बताया था कि इन ऊँटों के नाम भी होते हैं तो ये भाई हैं पाकिस्तानी हैं तो इनसे पूछते हैं क्या नाम है भाई इसका क्या नाम है ये नागा है जबारा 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 इस ऊँट का नाम है और दूसरे ऊँट हैं उनके भी नाम पूछते हैं और ये जो इस तरफ खड़ा है उस ऊँट का नाम क्या है शाहिनिया, शाहिनिया, शाहिनिया और जबारा दो नस्ल के ऊँट हमने देखे हैं तो वहाँ दूसरे भी जो बाड़ा है उसमें भी दो ऊँट खड़े हैं वो शायद माँ और बच्चा है उसके पास भी चलते हैं दोस्तों तो इस भाई ने बताया है कि ये जो है मादा ऊँटनी है और इसकी जो नस्ल है वो मनवरा की नस्ल है और जो पीछे इसका जो बच्चा आप देख रहे हैं वो नर बच्चा है एक साल के बाद इसको जो है ना रेस के जो फॉर्म है या जो वहाँ पे जो इनके मैदान होते हैं वहाँ पे लेके जाएंगे और इसको जो है ना ट्रेनिंग देंगे रेस के लिए का अगर ये रेस में टॉप करता है आगे निकल आता है तो यहाँ पर बहुत बड़े बड़े इनाम हैं रेस में जीतने वाले ऊँटों के लिए सोने की तलवारें होती हैं लैंड क्रोज़र जो गाड़ियाँ होती हैं निशान की बड़ी बड़ी लग्जरी गाड़ियाँ जो हैं वो इनाम में होती हैं देखें ये भी इनसे भी मैंने प्यार किया तो ये भी मेरे पास आ गई मनवरा नाम है इसका दोस्तों रात होने वाली है और रात यहाँ पर बिजली का इंतज़ाम नहीं है तो मैं आपको रात के मनाजर नहीं दिखा सकूँगा दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कर दें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे कमेंट्स बॉक्स में अपने राय भी जो है ना मुझे दें और हमारी वीडियो ख़त्म होती है बाय